सिकंदर करे बाद पलटी मारने का शेर 100 200 300 600 500 रुपये 75 चारीचे 75 रुपये 75 रुपये करो जी भैया को चारों के चार आगे बोलो ये बोलो यार प्रिय अलग रखो जी अलग रखो बोलो ये बोलो जी बोलो 50 रुपये 60 रुपये 65 रुपये 65 रुपये 65 रुपये 65 रुपये 65 रुपये खाली 70 रुपये 75 रुपये 75 रुपये करो जी बोलो ये बोलो 50 रुपये 60 रुपये 70 रुपये 70 रुपये 70 रुपये 75 रुपये 75 रुपये करो जी मोला भाई आइए बोलो 10 रुपये 20 रुपये 40 50 50 रुपये करो जी सिकंदर भाई बोलो 50 रुपये 60 रुपये 60 रुपये 65 रुपये 70 रुपये 70 रुपये 70 रुपये पूरे जाते हैं 75 रुपये 75 रुपये 75 रुपये 75 रुपये 75 रुपये 75 रुपये ये माल अच्छा है माल भारी कड़क माल है 75 रुपये 75 रुपये हो गए ये जो ये 75 यार 75 राय ने 75 रुपये 75 रुपये हो गए ना हाँ 75 रुपये करो जी खा वो बोलो 3 नंबर 3 बोलो देख रहे मोशी ना बोलो 30 रुपये 35 रुपये 40 रुपये 50 रुपये 55 रुपये 60 रुपये 60 रुपये 60 रुपये करो जी भैया ये है क्या किसका क्या मुझका कर रहा है बोलो बोलो 60 रुपये खाली 60 रुपये मानबड़ हेळಬೇಕು बोलो 65 रुपये 65 रुपये अरे ये कड़क है माल कड़क है ಈಗ ನಾನು ತಳಗಿನ ಕ್ಯಾರೆಟ್ ನೋಡಿ ಈಗ ನಮ್ಮ ಕಡೆ ಹಂಗೆ 65 रुपये 65 रुपये 65 रुपये खाली 65 रुपये 65 रुपये 70 रुपये 70 रुपये 75 रुपये 75 रुपये 75 रुपये दादू 75 रुपये करो जी भैया 30 रुपये ग्रीन वाला 30 रुपये 30 रुपये 35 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 रुपये जाने 35 रुपये 35 रुपये करो जी बोले 4 अच्छा बोलो 30 रुपये 40 रुपये 50 रुपये 55 रुपये 60 रुपये 60 रुपये 60 रुपये जाने 60 रुपये करो जी ये काला क्या बोलो ये बोलो ये मीडियम वाला है देखो मीडियम वाला बोलो बोलो 50 रुपये तक कर नहीं हो एक लेक जाता छोड़ना बोलो 50 रुपये 60 रुपये 60 रुपये 60 रुपये 60 रुपये वो कार्ड छोड़ मैं चलता कार्ड को पेट चलता खाली 60 रुपये काम एक खाई ले बोलो 60 रुपये
60 ರೂಪಾಯಿ 65 ರೂಪಾಯಿ 65 ರೂಪಾಯಿ 70 ರೂಪಾಯಿ 70 ರೂಪಾಯಿ 70 ರೂಪಾಯಿ 70 ರೂಪಾಯಿ 75 ರೂಪಾಯಿ 75 ರೂಪಾಯಿ दोनों देने की 75 रूपाये 75 रूपये करो जी आशिम बोलो ये बोलो जिंदगी में एक बार बोलो ये दो इनको दो बोलो 50 रूपये 60 रूपये 60 रूपये खाली 60 रूपये खाली 60 रूपये खाली 60 रूपये खाली 60 रूपये अच्छा है रे माल है माल अच्छा है 60 रुपये 65 रूपये 65 रूपये 65 रूपये 65 रूपये अच्छा है रे माल है 65 रूपये 65 रूपये करो जी बोलो 65 रूपये 65 रूपये 65 रूपये 65 रूपये 65 रूपये 65 रूपये 70 रूपये 70 रूपये खाली 70 रूपये खाली 70 रूपये हो गए खाली 70 रूपये 70 रूपये 75 रूपये 75 रूपये 75 रूपये जाने में 75 रूपये बोलो ये बोलो आटा लगा 17 क्यों लगाते हैं? बोलो 50 रूपये ये हमारा नाम से खाली 50 रूपये खाली 50 रूपये 50 रूपये करो ये 40 करो बोलो ये 10 रूपये खाली 10 रूपये खाने वाले हो खाने वाले खाली 10 रूपये 100 रुपये लाड करो अरे भैया 21 21 4 टाटा चलो